ओके जी, अब मैं आपको एक प्रैक्टिकल जो करवाने वाली हूँ दैट इज फिजियोलॉजी सेकेंड ईयर MBBS का प्रैक्टिकल है ऑफ द हेयरिंग टेस्ट। ठीक है, ये मैं आपको बता दूं कि 99.9% ऑस्पी में हेयरिंग टेस्ट में आना ही आना होता है और प्रैक्टिकल में भी हेयरिंग टेस्ट लाजमी आता है। प्रैक्टिकल में आना है ऑस्पी में बहुत ज़्यादा आता है, इस वजह से आपने इसको बहुत अच्छे से करना है। ठीक है, ऑस्पी का ऑब्जर्वेशन में इतना टाइम नहीं था कि आप ड्रामे करें। तो होता क्या है हमारे पास के तीन तरह के बेसिकली जो सबसे पहला आप चेक करते हैं हमारी जो डेफनेस है वो तीन तरह से होती है। एक होती है कंडक्टिव डेफनेस जिसमें आपके कंडक्शन में यानी कि रास्ते में कोई मसला होगा, या तो एयर ऑसिकल्स खराब होंगे, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन खराब होगा, या कोई रास्ते का मसला। दूसरी होती है सेंसरी न्यूरल या परसेप्टिव डेफनेस जिसमें आपके कॉक्लिया या ऑडिटरी नर्व या ऑडिटरी पाथवे में से या फिर कॉर्टेक्स में से कुछ डैमेज हो जाता है। और तीसरी होती है मिक्स टाइप ऑफ डेफनेस। अब जो हमारे पास चेक करना होता है, हमने हेयरिंग टेस्ट करने होते हैं, वो भी तीन तरह के होते हैं। एक होता है वॉइस टेस्ट, खाली आवाज से करना। एक होता है हमारे पास ट्यूनिंग फोक टेस्ट होते हैं और तीसरे होते हैं ऑडियोमेट्री। ठीक है, जो हम ऑडियोमीटर से करते हैं। वॉइस टेस्ट में वो पहली बात मैं आपको सिर्फ बता देती हूँ, उसमें करने वाली खास बात होती है कि आपने एक अच्छे से बिल्कुल ऐसे कमरे में जाना है जहाँ पर बाहर से आवाज़ें ना आए। ठीक है, ताकि पेशेंट को आपके सिर्फ आपकी आवाज़ सुनाई दे। फिर आपने उसके कान में करीब करके बहुत आहिस्ता बोलना है। ठीक है, बहुत आहिस्ता से स्टार्ट करना है और उसे कहना है कि जब उसे आवाज़ आना शुरू हो या उसे समझ आए कि मैं क्या करूँ, तब उसने अपना फिंगर रेज करनी है, ये यस कहना है। तो जब आपके पेशेंट को आवाज़ आना शुरू हो जाएगी, इसका मतलब ये कि वो टाइम है जब उससे आवाज़ आ रही है और वो उसका सेंस ऑफ हियरिंग इंटैक्ट बता रहा है। अब ऐसा नहीं हो कि आप गला फाड़ फाड़ के चीखें तब उसे आवाज़ आए, तो इसका मतलब है कि उसकी सेंस ऑफ हियरिंग इंटैक्ट नहीं है। अगर एक नॉर्मल रेंज पे उसे आवाज़ आ जाती है तो इसका मतलब इंटैक्ट है। एक ही होता है आपका वॉइस टेस्ट। वॉच टेस्ट होता है, उस पर आप घड़ी जो है ना, वो वॉच जो रिस्ट वॉच होती है उसकी टिक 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 को पेशेंट के दूर रखते हैं और ऐसे ऐसे करीब लाना शुरू करते हैं। पेशेंट से कहते हैं कि जब उसे आवाज़ आना शुरू हो तो बता दे कि टिक टिक की आवाज़ आ रही है। एक अप्रोप्रिएट डिस्टेंस पे आवाज़ आ जानी चाहिए, वरना टेस्ट खराब हो जाता है। अब मेन जो टेस्ट है वो है ट्यूनिंग फोक टेस्ट। ठीक है, याद रखना है आपने कि आप इसके लिए जो ट्यूनिंग फोक इस्तेमाल करेंगे वो उसकी फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए 256 हर्ट्ज या फिर 512 हर्ट्ज। 128 वाला आपने सेंस ऑफ वाइब्रेशन में जो इस्तेमाल किया था वो इसमें नहीं करना, गलती से भी ये गलती नहीं करनी। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। सबसे पहले आपने करना है रेनीज टेस्ट। इसका बेसिस सारे टेस्ट की यही है कि आपका जो हमेशा याद रखनी है आपने कि जो एयर कंडक्शन है, कान से दो तरह की कंडक्शन हो सकती है। एक एयर कंडक्शन हो सकती है, एक इधर पीछे आपकी इस जगह पर होते हैं मेस्टोइड प्रोसेस, उसमें बोन कंडक्शन हो सकती है। हमेशा याद रखना कि एयर कंडक्शन ज़्यादा होती है बोन कंडक्शन से 2 टाइम्स। ठीक है, यानी कि हमारी हवा जो है वो उसमें आवाज़ ज़्यादा जा सकती है बोन कंडक्शन के मुकाबले में। पहला टेस्ट जब रेनीज टेस्ट करेंगे उसमें आप क्या करते हैं कि आप ट्यूनिंग फोक लेंगे जिसकी फ्रीक्वेंसी 256 या 512 हर्ट्ज होनी चाहिए, उसको स्ट्राइक करेंगे, जाहिर सी बात है। उसके बाद जो उसकी स्टेम है उसे आपने फौरी तौर पे मेस्टोइड प्रोसेस पे रख देना पेशेंट की। ठीक है, और उसे ये बताना है कि जब उसे वाइब्रेशन फील होना बंद हो तो वो बताएगा आपको, वो यस कहेगा। ठीक है, वो जैसे ही यस कहेगा आप फौरी तौर पे इसको निकालें इधर से हटा के और ट्यूनिंग फोक के प्रोंग्स को, ठीक है, प्रोंग्स को आप कान के उसके करीब लाएंगे, पेशेंट के कान के करीब लाएंगे और उसे पूछेंगे कि आवाज़ सुनाई दे रही है या नहीं। अगर उसे आवाज़ सुनाई दे रही है इसका मतलब ये कि हवाई सुराई देनी भी चाहिए, क्योंकि बोन कंडक्शन जल्दी ख़त्म हो जाती है, एयर कंडक्शन तो भी रहेगी, मजीद रहेगी। तो अगर उसे आवाज़ सुनाई दे रही तो इट्स ओके, रेनिस टेस्ट जो है पॉजिटिव है, तो पता चल गया हमें बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से कम है। अगर ऐसा होता है, इसके ऑपोजिट फिर आपने करना है, आपने फिर ये करना है दूसरी कंडीशन में कि आपने स्ट्राइक करना है, इसको पहले इसके कान के करीब लाना है और उसे कहना है कि जब उसे आवाज़ आना बंद होगी तो उसने बताना है पेशेंट ने आपको। ठीक है, तो वो आपको बताएगा कि अब उसे आवाज़ आना बंद हो गया। फौरी तौर पे उसे रखेंगे मेस्टोइड प्रोसेस और पूछेंगे कि वाइब्रेशन फील हो रही है। उसे वाइब्रेशन नहीं फील होनी चाहिए, क्योंकि एयर कंडक्शन खत्म होने के बाद बोन कंडक्शन होना इम्पॉसिबल है, कि बोन कंडक्शन तो थोड़ी है। तो इसका मतलब है कि रेनिस टेस्ट बिल्कुल ठीक है, पॉजिटिव है। अगर इसके ऑपोजिट हिसाब होता है, रिजल्ट आपका इसके ऑपोजिट आता है कि उसकी एयर कंडक्शन जो है वो खत्म हो गई थी, लेकिन आपने जब बोनी प्रोमिनेंस पे रखा तो बोन कंडक्शन तब भी होती रही, इसका मतलब है कि रेनिस टेस्ट जो है वो उस वक्त नेगेटिव आ रहा है। और जो पेशेंट आपका उसके कान में कोई ना कोई मसला, या तो उसमें बहुत गंद फंसा हुआ है, वैक्स चेक्स फंस गई है शदीद किस्म की, या कोई इन्फेक्शन हुआ है, या उसका कान का पर्दा फटा हुआ है कि उसे आवाज़ नहीं जाती। ठीक है, तो ये टेस्ट है रेनिस टेस्ट। तो इलिसिट करने का तरीका मैंने बता दिया, करके भी दिखा देती हूँ कि ये है जी हमारा वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉग, जिसकी फ्रीक्वेंसी आई टोल्ड यू 256 होनी चाहिए। ये किया मैंने वाइब्रेट और इसके कान के करीब, जब आवाज़ आना बंद हो तो बताना है। ठीक है जी, देन याद रखना है कि प्रॉम्स को टच नहीं करना आपने, आवाज़ आना बंद होगी तो बताना है।
ओके जी, प्रॉन्ग्स को टच के ही नहीं करना। फौरी तौर पे स्टेम को रखेंगे आप मेस्ट्रोइड प्रोसेस के। क्या वाइब्रेशन फील हो रही है? वाइब्रेशन ही फील हो, इट मींस रेनिस टेस्ट इज पॉजिटिव, ठीक है। अच्छा, ये हो गया हमारा एक काम। रेनिस टेस्ट नेगेटिव होता है अगर इसका ऑपोजिट होता है। दूसरा टेस्ट होता है एक वेबर्स टेस्ट। अब वेबर्स टेस्ट में आप क्या करते हैं कि हीट वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फोक को आप लेंगे, इसको आप करेंगे स्ट्राइक और रख देंगे अपने पेशेंट के इधर बिल्कुल फोरहेड के सेंटर में, वर्टेक्स पे। अब वाइब्रेशन उसे फील हो रही होगी, ठीक है, यकीनी तौर पे। उससे आपने पूछना है कि कौन से कान में उसे साउंड ज़्यादा फील हो रही है वाइब्रेशन की, ठीक है। तो जब वो कहेगा कि अगर के वो के दोनों कानों में बराबर हो रही है, इसका मतलब है कि पेशेंट बिल्कुल नॉर्मल है, आपका सब्जेक्ट नॉर्मल है और वेबर इज सेंट्रलाइज्ड। अगर वो कहते हैं कि किसी एक कान में मुझे ज़्यादा फील हो रही है, इसका मतलब है कि वेबर उसकी तरफ, जिस तरफ उसे ज़्यादा फील होगी वाइब्रेशन या साउंड, उसकी उस साइड पे वेबर इज लेटरलाइज्ड, हम ये लिखते हैं। अगर उसे राइट कान में ज़्यादा फील होगी तो वेबर इज लेटरलाइज्ड टू द राइट साइड। अगर लेफ्ट में ज़्यादा फील होगी तो हम कहते हैं वेबर्स टेस्ट इज लेटरलाइज्ड टू द लेफ्ट साइड। और होना ये चाहिए उसूलन कि किस कभी भी, क्योंकि ये बोन कंडक्शन मैं कर रही हूँ ना, मैंने स्टेम रखी थी इधर, अगर बोन कंडक्शन के जरिए उसे राइट कान में ज़्यादा आवाज़ जाती है, इसका मतलब है कि राइट कान की एयर कंडक्शन में मसला और बोन कंडक्शन इधर ज़्यादा हुई हुई है। इसका मतलब है कि रेनीज टेस्ट यहाँ पर नेगेटिव आना चाहिए, क्योंकि रेनीज टेस्ट के नेगेटिव कहाँ कहाँ आते हैं? जहाँ भी बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से ज़्यादा होगी वहाँ रेनीज टेस्ट नेगेटिव आएगा, ठीक है। तो क्योंकि इस जगह पर बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से ज़्यादा थी तो रेनीज टेस्ट नेगेटिव आया। नेगेटिव आया तो ये वाला जो टेस्ट है उसके रिजल्ट में आपके पेशेंट को जिस तरफ बोन कंडक्शन ज़्यादा उस तरफ आवाज़ ज़्यादा सुनाई देनी चाहिए, तो वेबर लेटरलाइज हो जाएगा टुवर्ड दैट साइड, और ये फिर हमारे पास उस कान की एनोमली आ जाएगी जिसको हमने ठीक करना है, ठीक है जी। अच्छा, तो परफॉर्मेंस को मैं कर देती हूँ। वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉक लिया, स्ट्राइक किया एंड मैंने यहाँ रख दिया, ठीक है। बताना है वाइब्रेशन फील होना जब बंद होगी तो ओके। फौरी तौर पे मेस्ट्राइड प्रोसेस पे रखना है। हो रही है कोई वाइब्रेशन फील, इसका मतलब ये कि बोन कंडक्शन इज ओके। और किस कान में ज़्यादा आवाज़ जा रही थी? एक कान में ज़्यादा जा रही थी आवाज़, वो मेरी गलती होगी, मैंने वर्टेक्स पे नहीं रखा होगा, वरना दोनों बराबर जाने चाहिए, तो मैं कोई मसला नहीं है तो ओके, मैं पेशेंट सेज के उसे इस कान में ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, हालांकि मोस्ट प्रॉब्ली बेचारा बच्चा है, कोई बात नहीं। ये जो आपका पेशेंट कहेगा आपको वो सुनना है, मेरा पेशेंट जो कहेगा मैंने वो सुन लिया है। तो अगर उसे इस कान में से ज़्यादा आवाज़ जाएगी तो उसका वेबर जो है वो यहाँ लेटरलाइज हो जाएगा, ठीक है, ये याद रखना है। अगर बराबर जाएगी तो उसका वेबर सेंट्रलाइज होता है। वेबर्स टेस्ट के बाद हमारे पास अगला टेस्ट जो आता है दैट इज द शॉबेक्स टेस्ट। शॉबेक्स टेस्ट करने के लिए जो लिमिटेशन है वो ये है कि आपका जो एग्जामिनर है, यानी जिस तरह इधर मैं खड़ी हुई हूँ, तो मेरी अपनी हेयरिंग बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए। इसमें मैं क्या करूँगी कि अपने सब्जेक्ट की हेयरिंग को अपनी हेयरिंग से कंपेयर करूँगी इस तरह से कि मैं ट्यूनिंग फोकस स्ट्राइक करके स्टेम को मेस्ट्राइड प्रोसेस पे रखूंगी और उसे कहूँगी कि जब वाइब्रेशन फील होना बंद हो तो मुझे बताएं। जैसे ही वो कहेगा मैं साथ ही ट्यूनिंग फोक उठा के अपनी मेस्ट्राइड प्रोसेस पे रख के चेक करूँगी कि क्या वाकई में बंद होगी है कि नहीं। अगर मुझे वाइब्रेशन फील हो जाती है इसका मतलब है कि पेशेंट में कोई मसला है, मुझे सही समझ नहीं आया, और अगर मुझे वाइब्रेशन नहीं फील होती इसका मतलब पेशेंट बिल्कुल परफेक्ट है। तो ऐसे डिसाइड करना है कि स्ट्राइक करना है, मेस्ट्राइड प्रोसेस पे रख दिया, बताना जब बंद हो तो होगी। फौरी तौर पे मैंने उठा के अपने पे रखा, मुझे भी नहीं फील हो रही, इट मीन्स ही इज परफेक्ट। तो ये हो गया हमारे हियरिंग टेस्ट भी पूरे। जाहिर सी बात है कि ये वाला जो ऑडियोमेट्री है यहाँ पर ऑडियोमीटर अवेलेबल नहीं होता कि हम नॉर्मली इसको करें, इतने ही होते हैं। ये ट्यूनिंग फोक टेस्ट आपको फिर बता दूँ, उसमें बहुत आते हैं, बहुत अच्छे से करनी है। फिर एनी क्वेरी अबाउट देम यू कैन आस्क मी। थैंक यू।